हेलो फ्रेंड्स, आज मैं डिस्कस करूंगा विंटर कफ और उसके होम्योपैथी दवाई के बारे में। अभी ये जो ठंडा पड़ रहा है, इस विंटर में ठंडा हवा के वजह से हम लोग का जो खांसी दिखा देते हैं, ये ठीक होने में बहुत वक्त लगता है। ये ज़्यादातर ठंडी हवा के वजह से हो रहा है। इस मौसम के लिए, इस वेदर की वजह से जो खांसी होता है उसके विंटर कफ बोलते हैं। और इसके लिए होम्योपैथी में सबसे अच्छी जो दवाई आई है वह है टूसिस्टीन प्लस कफ सिरप विथ जिंजर। ये टूसिस्टीन प्लस कफ सिरप में होम्योपैथी दवाई जो मिला हुआ है वो है ब्रानिया 2x, ड्रोसेरा 2x, यूकलिप्टस जी 2x, इपिकाक और एंटीम साल्फ। ये पांचों दवाई 2x पोटेंसी में मिला के ये टूसिस्टीन होम्योपैथी दवाई बना हुआ है। और इसका मैन्युफैक्चर क्या है? डॉक्टर विल्मर सोएब इंडिया प्राइवेट लिमिटेड। ये सोएब इंडिया बहुत ही जाने मानी कंपनी है, होम्योपैथी कंपनी। इंटरनेशनल लेवल पे ये दवाई सोएब जर्मन में भी बनाते हैं। जर्मन ये है इंडिया का कंपनी सोएब इंडिया। अब ये इसका डोज क्या है? 1 to 2 टीस्पूनफुल 2 to 3 टाइम्स डेली। 2 या 3 चम्मच, 2 से 3 चम्मच दिन में 2 या 3 बार आप ले सकते हैं। इसका सबसे अच्छी चीज़ है, कुछ खांसी का दवाई में जैसा नींद जैसे आते हैं, ड्राउजीनेस आते हैं, ये एक होम्योपैथी दवाई है। इसमें ऐसी ड्राउजीनेस आने वाला कोई भी सामान नहीं है। ये टोटली होम्योपैथी दवाई है, प्लांट्स प्रोडक्ट है। और इसमें जिंजर जो आधा मिला हुआ है, जो कि गला में जो इरिटेशन होता है, टिकलिंग होता है, खुसखुस होता है, उसके लिए बहुत अच्छा होता है। विंटर कफ ये ड्राई भी होता है और कभी कभी उसका साथ कफ भी उठते हैं। दोनों तरफ की खांसी के लिए ये दवाई बेहतरीन है। अब इसका प्राइस है 83 रुपीज़, जो कि बहुत ही सस्ता मेरे ख्याल से है। आप ये दवाई 1 और 2 चम्मच दिन में 2 या 3 बार ले सकते हैं इस विंटर कफ के लिए। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये खाने से जैसा नींद आता है दूसरा कफ सिरप के मुकाबले, ऐसा नहीं होता है। इसमें कोई नशालु या ऐसा कुछ नहीं होता है। ये खाने से आप लोग कोई नशा एडिक्शन नहीं होगा, क्योंकि ये एक हर्ब्स और प्लांट से बना हुआ है। और फ्रेंड्स, आप लोग को अगर इसके बारे में और भी कुछ जानकारी चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स कीजिए। मैं कोशिश करूँगा आप लोग का सवाल का जवाब देने का। थैंक यू।